अभी ये बारिश में घूम रही है, पूरा घर जो है भर रहा है। घर भर रहा है तो घर बना दीजिए ना, तो भरेगा भरेगा। तो घर बना के कहाँ से तुरंत दे दें? हैं? भेज भी दीजिए। बारिश में भी आराम से तुम इधर उधर घूम रही, चलो घर है वहाँ पानी उछो पूरा अंदर क्या भर। हम पानी उठेंगे, हम जाएंगे ना, हम एक दूसरे घर में रहेंगे जब तक बारिश रहेगा। अच्छा, मतलब 3 महीना बारिश तो 3 महीना दूसरे घर में। हाँ अच्छा, तो भाड़ा पे ले लो रूम। हाँ ले लो, तेरा ही भाड़ा रूम खाली है कि मांगू?